सब्सक्राइब कीजिए शेफ भोज अड्डा चैनल को सबसे पहले इजी कुकिंग वीडियो देखने के लिए। नमस्कार दोस्तों, हमारी यूट्यूब चैनल शेफ भोजadda में आप सभी का स्वागत है। आज हम बनाएंगे सिमुई। सिमुई एक्चुअली खाना खाने का बाद खाया जाता है और बंगाल में डेजर्ट का हिसाब से ये चलता है और ये एक अच्छा डेजर्ट है, खाने के लिए बहुत अच्छा लगता है। तो चलिए देख लेते हैं सिमुई कैसे बनाते हैं। इसके लिए मैंने इधर 100 ग्राम करीब सिमुई लिया है। एक पैकेट में 200 ग्राम सिमुई आता है, मैंने 100 ग्राम सिमुई लिया है इसमें। और दूध लिया है 500 ग्राम करीब। और इसमें घी लेंगे हम 2 टेबलस्पून घी लेंगे। और चीनी लिया है आधा कप। और ये थोड़ा सा पिस्ता बादाम लिया और ये काजू बादाम थोड़ा लिया, थोड़ा सा किशमिश लिया और थोड़ा सा आलमंड बादाम को मैंने काट लिया इधर। और थोड़ा सा 2-3 तेज पत्ता लिया, थोड़ा सा इलायची लिया और थोड़ा सा केसर लिया है। तो चलिए शुरू करते हैं। पहले पैन को हीट कर लेते हैं। इसमें घी ऐड कर रहा हूँ 2 टेबलस्पून। घी में हम सिमुई पहले बस कर लेंगे सिमुई को थोड़ा। एक्चुअली मैं बंगाल से हूँ, इसलिए थोड़ा बहुत बांग्ला निकाल आता है, कुछ माइंड मत कीजिए, मुझे उतना अच्छा खासा आता नहीं, फिर भी कोशिश कर रहा हूँ बोलने का। बोलते बोलते हो ही जाएगा। तो इसको थोड़ा बढ़िया से रोस्ट कर लेंगे। इसका फ्लेम थोड़ा सा कम कर देते हैं। बहुत अच्छा फ्लेवर आ रहा है। अभी इसमें हम ऐड कर देंगे इसमें तेजपत्ता और एक इलायची और तेजपत्ता ऐड किया और काजू किशमिश ऐड कर दे रहा हूँ। ड्राई फ्रूट को हम गार्निशिंग के लिए रख दे रहे हैं। तो अभी थोड़ा देर रोस्ट कर लेते हैं। बहुत ज़्यादा रोस्ट नहीं करना है, हल्का रोस्ट हो गया लगभग। देखिए ज़्यादा होगा तो जल जाएगा फिर। तो अभी इसमें मिल्क ऐड कर रहे हैं। और हल्का सा पानी देके धो लेते हैं इसको। अभी इसको छोड़ देता हूँ 15-20 मिनट के लिए। और बीच बीच में इसको चला के रखना है, नहीं तो नीचे में पकड़ लेगा। लगभग 20 मिनट हो गया है। हम इसको बीच में 2 मरतबा चलाया, एक मरतबा थोड़ा गिर भी गया था। और इसको बीच बीच में चला के रखना। और इसको थोड़ा देख लेता हूँ हुआ क्या नहीं। हाँ, ये लगभग तैयार है। देखिए इसमें अभी हम चीनी ऐड कर दे रहे हैं। चीनी आप अपना हिसाब से डालिएगा, मैं तो आधा कप डाल रहा हूँ क्योंकि बैंगन में मीठा थोड़ा ज़्यादा करता है। कभी बंगाल में आइएगा तो सिमुई पायेश खाइएगा, बहुत अच्छा डेजर्ट है। इसमें अभी हम पाउडर दूध ऐड करेंगे। तो पाउडर दूध को थोड़ा गर्म पानी में घोल लीजिए, नहीं तो दाना दाना रह जाएगा, अच्छा तरीके से मिलेगा नहीं।
हमारा सिमुई पूरा पूरी तैयार है अभी। तो इसको अभी हम बंद कर देते हैं। इसका ऊपर से थोड़ा बहुत के साथ डाल देते हैं। थोड़ा सा काजू डाल दीजिए और एक किशमिश और ये आलमंड और एट लास्ट पिस्ता को डाल देते हैं, देखने के लिए अच्छा लगेगा। हल्का सा चेरी काट के रखा था हम, चेरी डाल सकता है नहीं भी डाल सकता है, देखने के लिए अच्छा लगेगा इसीलिए डाल दिया। देखिए अभी कैसा लग रहा है, देखिए देखने में कितना खूबसूरत लग रहा है। इसको आप घर में ट्राई कीजिएगा, आराम से बन जाएगा। देखिए